अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ्रेंड्स, आप सब कैसे होंगे? उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज का हमारा वीडियो का जो टॉपिक है वो है सिग्गा 222 क्यूब। तो ये सिग्गा केस में हमने जो है मुकम्मल तौर पर आप इसको जो भी ऑर्डर करते हैं तो अब हम इसमें 4 किस्म के जो है बोर में तैयार कर सकते हैं। जिस तरह 44 बोर हो गया AK-47 7.62 मल्टीप्लाई बाय 39 और 223, और जो कि हमने ऑर्डर पे ये तैयार किया ये 222 बोर में है ये गन सिग्गा का। तो ये मुकम्मल तौर पर लोकल है, लेकिन इसमें माशाल्लाह इसकी साउंड क्वालिटी भी इसकी आपको चेक कराएंगे। इसकी साउंड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। AK-47 की तरह इसकी भी जो है साउंड क्वालिटी जो कि खुश्क होती है ना, हमारे जो में पश्तो में जो है खुश्क कहते हैं इसको, खुश्क आवाज़ है इसकी। बस ओवरऑल इसकी अगर हम क्लोज़अप की बात करें, आपको क्लोज़अप की दिखा देते हैं। इसकी फिनिशिंग आपको कैसी लगी आप देख लें। ये मुकम्मल इसके ऊपर तो तेल लगाया गया हमने, ये आप देख लें। तो ये इसकी क्वालिटी है आपका, क्योंकि आपका टाइम भी ज़्यादा वेस्ट नहीं करते। और ये आप देख लें माशाल्लाह, आप देख लें मुकम्मल तौर पर सिग्गा की जो है रशियन जो सिग्गा होती है उसकी मुकम्मल तौर पर हमने कॉपी बनाई है। और इसका जो मैगज़ीन है आप भी देख सकते हैं कि इसका मैग जो है 222 और पॉलीकार्बोनेट में तैयार किया गया है। और इसके मैग में भी वैसे 30-28 बुलेट्स आते हैं इसके अंदर, और इसमें ब्रश रिंग वगैरह दोनों का ऑप्शन मौजूद है। और इसके अलावा इसका जो फोल्डेबल बट भी है, आप देख लें यहाँ पे जो है बटन आप देख लें। मेरा एक आता है क्योंकि हमने स्टैंड नहीं लाया। तो ये आप देख लें, ये बटन दबा के जो आप इसको साइड फुल जो है कर सकते हैं। इसके ऊपर आप लेज़र वगैरह यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा ये आप देख लें इसकी बिल्ड क्वालिटी माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। तो चलिए आपका कीमती टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करते और चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। आप मुझे कमेंट बॉक्स ज़रूर बताइए इसकी क्वालिटी, इसकी फिनिशिंग वगैरह आपको कैसी लगी। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो हमने जो है अभी इसके ऊपर टेस्ट फायर करना है। ये सिग्गा है 222 में हमने तैयार किया है। और इसके अलावा जो है इसमें 3 और भी तैयार हो सकते हैं कि 47 7.62 मल्टीप्लाई बाय 39 और 44 बोर में तैयार की जाती है। और 223 में भी ये रेडी हो सकता है। अगर किसी को पसंद है जिस बोर में आप तैयार करना चाहते हैं तो इंशाल्लाह हम आपके लिए तैयार करेंगे। तो ये अभी फ़िलहाल जो हमारे पास है वो 222 बोर है सिग्गा का। तो इसके ऊपर हम टेस्ट फायर कर देख लेते हैं, इसकी साउंड क्वालिटी टेस्ट करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले सिंगल पे, उसके बाद ब्रश पे ट्राई करके देख लेते हैं। माशाल्लाह इसकी सिंगल जो है बहुत ही ज़बरदस्त है। इसके इसमें रिकॉइल भी नहीं है। तो चलिए ब्रश पे ट्राई करके देख लेते हैं। तो माशाल्लाह आपने देख लिया इसकी जो साउंड क्वालिटी माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है यार, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद है। वीडियो को लाइक करें, चैनल पर आए तो चैनल में लाजमी सब्सक्राइब करें। अगला वीडियो का हमारा इंतज़ार कीजिएगा। अपना पूरा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।